1 किलोग्राम मटन कीमा शामिल कीजिए। 2 चम्मच अदरक लहसुन पेस्ट, 1 चम्मच नमक, हाफ चम्मच हल्दी पाउडर, 2 ग्लास पानी शामिल करके 2 सीटी लीजिए। 3 चम्मच ऑयल, 2 तेज पत्ता, हाफ चक्र फूल, 1 बड़ी इलायची, 1 दालचीनी, 3 लौंग, 2 इलायची, हाफ चम्मच अदरक लहसुन पेस्ट थोड़ा सा भुने शामिल कीजिए। प्याज गोल्डन ब्राउन हो जाने तक फ्राई कीजिए। 2 आलू, 4 टोमेटोज, 8 हरी मिर्च, 3 चम्मच नमक। टोमेटोज गलने के बाद बिरयानी मसाला शामिल करके कीमा और 1 कप भिगाए हुई मसूर धनिया शामिल कीजिए। पानी शामिल करें। उबाल आने के बाद 3 ग्लास चावल शामिल करके मिक्स कीजिए। ढक्कन लगा के 1 सीटी लीजिए। ये देखें, बहुत ही मज़ेदार कीमा खिचड़ी तैयार हुई है।